ये नौकरानी जब खाना बना रही होती है तभी मालकिन मौका पाकर इसके साड़ी के पल्लू में कुछ रुपए बांध देती है। फिर अचानक नौकरानी पीछे मुद्दती है तो मालकिन को देख कहती है, मेम साहब आप यहाँ, अच्छा मैं अब चलती हूँ, आपकी बहुत याद आएगी। और मालकिन से गले मिलकर हमेशा के लिए काम छोड़कर जाने लगती है। अब नौकरानी घर से जाने वाली होती है कि तभी मालकिन इसे रोक कर कहती है, अरे कमल, मैंने फ्रिज पर 10,000 रुपए रखे थे, वह कहाँ गए? नौकरानी कहती है, मेम साहब ये क्या बोल रही है, मैं भला आपके पैसे क्यों चुराऊंगी? मालकिन गुस्से में कहती है, ज्यादा भोली बनने की कोशिश मत करो, मुझे तेरी तलाशी लेनी पड़ेगी। अब नौकरानी भी तलाशी देने के लिए राजी हो जाती है और जब मालकिन उसकी तलाशी लेती है तो पैसे इसके साड़ी के पल्लू से बंधे हुए मिलते हैं। आखिर मालकिन ने नौकरानी के साथ ऐसा क्यों किया, यह जानकर आपके होश उड़ जाएंगे। लेकिन उससे पहले वीडियो को एक लाइक करके कमेंट में जय श्री राम जरूर लिख देना। तब मालकिन कहती है, तुझे जेल जाने से बचाना है तो मेरे यहाँ तुझे जिंदगी भर काम करना पड़ेगा। दरअसल मालकिन यह नहीं चाहती थी कि नौकरानी इसके घर से चली जाए, क्योंकि यह उसे अपनी सगी बहन मानती थी।